कफिंग के लिए हम कुछ प्राणायाम कर सकते हैं। सबसे पहले हम करेंगे उज्जयी प्राणायाम। सांस भरते हुए गले की मसल्स को टाइट करते हुए सांस भरेंगे, गले से आवाज निकालेंगे, जैसे कोई धीमी आवाज में स्नोरिंग की आवाज हो या किसी एलिफेंट की ट्रम्पेट की साउंड लाइक। और लेफ्ट से एक्सेल कर देंगे। उज्जयी प्राणायाम को आप 2 मिनट तक अभ्यास कर सकते हैं। इसके अलावा आप भ्रामरी प्राणायाम का अभ्यास कर सकते हैं। भ्रामरी प्राणायाम हमारी इंसोमिया की प्रॉब्लम को तो दूर करता ही करता है, साथ में ही हमारे मेंटल रिलैक्सेशन के लिए बहुत अच्छा है और हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने में बहुत हेल्पफुल है। ये हमारी नोज में नाइट्रिक एसिड का सेक्रेशन बहुत बढ़ा देता है, जिससे हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। अगर आप इसी तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए, और अगर आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। थैंक यू।